अंकुश भाई, जोराथन गेमिंग हेडशॉट नहीं मार पा रहे, कोई बजट का पीसी बता दो। बजट में पीसी चाहिए उनको या तो हम उनको दे सकते हैं। i5 का 14600K का सीपीयू रहेगा विद इसमें Z790 का बोर्ड एंड इसमें 16GB रैम 1TB Gen 4 की SSD की, ताकि उनको एम भी अच्छा खासा कर सकते हैं विद इसमें गेम कैबिनेट के साथ एंड इसमें RTX 4060 Ti 8GB वेरिएंट का इसमें ग्राफिक कार्ड के साथ एंड इसमें 240 ml का लिक्विड कूलर के साथ विद 650 वाट 80+ गोल्ड का SMPS। ये टोटल पीसी की कॉस्टिंग जाती है 92,000 ऑल इंक्लूसिव GST के साथ, ताकि वो हेडशॉट अच्छे से मार पाए। तो अगर आपको भी मारना है अच्छे से हेडशॉट तो आप विजिट कर सकते हो कल्प गेमिंग कंप्यूटर को। स्क्रीन पर दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो, अपना करा सकते हो ड्रीम पीसी बिल्ड।